हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए, आज का हमारा टॉपिक है जे के बारे में आज हम बात करेंगे। इससे पहले कि अगर आपको वीडियोस चाहिए तो मैं उसका लिंक, उन सभी वीडियोस का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी। चलिए, आज का टॉपिक हमारा जे का साउंड आज हम अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से सुनेंगे। जितना आपको समझ में आता है उतना अच्छे से करें, नहीं आता है रिपीट में वीडियोस चलाएं और रिपीट में उसे सुने, ताकि आपको अच्छे से वो चीज़ पहचान में आ जाए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो आज है जे ज। व्हाट इज द साउंड ऑफ जे? इट्स ज। मेरे साथ बोलेंगे जे ज जे ज। चलो पिक्चर्स की तरफ चलते हैं। फर्स्ट वन इज जे ज। गुड। नेक्स्ट वन इज जेली। वेरी नाइस। जे जेली। मेरे साथ बोलेंगे जे जेली जेली। नेक्स्ट वन इज जूस। यस, जे जूस जूस। एंड नेक्स्ट वन इज जोकर। वाओ, जे जोकर जोकर। एक बार क्विक रिवाइज करेंगे सारा। जे जग। मेरे साथ रिपीट करेंगे जे जग, जे जेली, जे जूस,